بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنها ستكون فتنة قلت وما المخرج منها يا رسول الله قال هو كلام الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم وهو الفصل ليس في الهزل من تركه من جبار قسمه الله ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله هو حبل الله المتين وهو الذكر الحكيم وهو الصراط المستقيم وهو الذي لا تلتبس به الألسنة ولا تزيغ به الأهواء ولا يشبع منه العلماء ولا يخلق عن كثرة الرد ولا ينقضي عجائب وهو الذي لم تنتهي الجن استمعته حتى قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به من قال به صدق ومن عمل به أجر ومن حكم به عدل ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے نصیب کیسا بھی ہو واسطہ احمد کا دیکھے نصیب کیسا بھی ہو وسیلہ محمد کا دیکھے خدا سے جو بھی مانگے ضرور ملتا ہے میرے نہایت واجب الاحترام بزرگوں مسلک اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے وجود نوجوان دوست اور بھائیوں سماعت فرمانے والی میری نہایت قابل ساز احترام ماں اور بہنوں میں نے آپ کی خدمت میں قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ ذخیرۂ احادیث میں سے خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی تین مبارک احادیث تلاوت کی ہیں ہمارے آج کے جلسے کا عنوان ہے عظمت قرآن میں نے آپ حضرات کی خدمت میں قرآن کی عظمت پر اس انداز میں گفتگو نہیں کرنی جس انداز میں گفتگو آپ کے خطیب کرتے ہیں میں نے گفتگو اس طرز پر کرنی ہے کہ جس طرز پہ گفتگو وکیل کرتے ہیں میں اپنی گفتگو میں مسلک اہل سنت والجماعت کی خطابت نہیں
بلکہ مسلک اہل سنت والجماعت کی وکالت کرتا ہوں۔ اللہ رب العزت ہمیں وکالت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم جیسے سستے اور سادے اور وقت کے پابند آپ کو وکیل شاید نہ ملے، جن کا عدالتوں سے واسطہ پڑتا ہے ان کو پتا ہے کہ وکیلوں کی کتنی محنتیں کرنی پڑتی ہیں۔ میرا جو عرصہ گزرا عدالتوں اور جیلوں سے، وہ مجھے بہت پتا ہے کہ وکیلوں کے ساتھ بندہ کیسے چلتا ہے۔ خیر، اللہ ہمیں اپنے مسلک کی بے باک اخلاص کے ساتھ وکالت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن کی عظمت کو بیان کرنے کا ایک انداز تو یہ ہے، یہ بتایا جائے قرآن پڑھنے پر کیا ملتا ہے، یہ بھی انداز ہے بتایا جائے جس جگہ پر پڑھا جائے اس کا مقام کیا بنتا ہے، یہ بھی انداز ہے کہ بتایا جائے قرآن پڑھنے والے کے والدین کو کیا ملتا ہے۔ یہ سارے عظمت قرآن کے عنوان ہیں، لیکن میں نے آپ کی خدمت میں قرآن کی عظمت پر بات اس انداز میں کرنی ہے کہ دو باتیں اس میں ذہن نشین فرما لیں۔ نمبر ایک، قرآن کی خوبی یہ ہے قرآن عقیدہ اور نظریہ بیان کرتا ہے۔ نمبر دو، اگر اس قرآن کے بیان کردہ عقیدے اور نظریے پر کوئی بندہ اعتراض کرے تو پھر قرآن اس کا جواب بھی دیتا ہے۔ قرآن کی عظمت یہ ہے، توجہ رکھنا، جب قرآن پر اعتراض آئے تو جو بندہ قرآن کا دفاع کرتا ہے، جب اس بندے پر اعتراض آئے تو قرآن اس کا بھی دفاع کرتا ہے۔ قرآن اپنے دفاع کرنے والے کو کبھی مایوس نہیں کرتا، قرآن اپنے دفاع کرنے والے کو کبھی خالی ہاتھ پھر واپس جانے دیتا نہیں۔ تو میں نے دو یہ باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرنی ہیں۔ نمبر ایک، قرآن عقیدہ بھی دیتا ہے، اگر عقیدے پر اعتراض آ جائے تو قرآن اس اعتراض کا جواب بھی دیتا ہے۔ قرآن مسئلہ بھی دیتا ہے، اگر مسئلے پر اعتراض آ جائے تو پھر قرآن اس مسئلے کے اعتراض کا جواب بھی دیتا ہے۔ میں ایک عقیدہ بیان کروں گا، ایک مسئلہ بیان کروں گا تاکہ آپ کی خدمت میں بات کھل کر آئے۔ تو دوسری بات کیا سمجھانی ہے کہ جب قرآن پر اعتراض آئے تو جو بندہ قرآن کا دفاع کرتا ہے، جب اس بندے پر اعتراض آئے تو قرآن پھر اس کا بھی دفاع کرتا ہے، قرآن کبھی مایوس نہیں کرتا۔ نمبر ایک بات، قرآن عقیدہ دیتا ہے اور پھر عقیدے کے دفاع کو کیسے بیان کرتا ہے۔ ہم نے قرآن کریم کو کھول کے پڑھا ہے، عقیدہ قرآن کے قرآن نے خدا کی ذات کے بارے میں دیا ہے۔ عقیدہ یہ ہے اور اہل سنت والجماعت کا نظریہ ہے، خدا کی ذات ہر جگہ پر موجود ہے، خدا کی ذات حاضر اور ناظر ہے، اور خدا کی ذات کے علاوہ کوئی بھی ہر جگہ پہ حاضر اور ناظر نہیں ہے۔ ہمارا نظریہ ہے اللہ کی ذات ہر جگہ پر ہے، یہ عقیدہ قرآن نے بیان کیا ہے، اور کتنے دلائل اللہ نے قرآن کریم میں بیان کیے ہیں۔ میں کتنی آیات پڑھوں گا، فرمایا وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، مشرق میں مشرق بھی خدا کے لیے، مغرب بھی خدا کے لیے، وہ تم جدھر منہ کرو گے ادھر اللہ کی ذات موجود ہوگی۔ پتہ چلا کہ مشرق و مغرب، شمال و جنوب میں ہر جگہ پہ خدا کی ذات موجود ہے۔ قرآن کریم میں ہے ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا ہوا رابعہم ولا خمسۃ الا ہوا سادسہم، اگر تم تین ہو تو چوتھا خدا ہے، اگر تم پانچ ہو تو چھٹا خدا ہے، اگر اس سے کم یا زیادہ ہو تو خدا کی ذات تمہارے ساتھ موجود ہے۔ اس آیت سے بھی پتا چلا اللہ کی ذات ہر جگہ پر موجود ہے۔ قرآن کریم کی تیسری آیت، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، میرے پیغمبر جب یہ آپ سے میری ذات کے بارے میں پوچھے کہ خدا کہاں پر ہے، انہیں بتانا فَإِنِّي قَرِيبٌ، اللہ تمہارے قریب ہے۔ تو جب ہر بندے کے خدا قریب ہے تو پتہ چلا کہ خدا ہر جگہ پر ہے۔ نمبر چار آیت کریمہ کی، قرآن کریم کی آیت اور دلیل، وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اللہ رب العزت تمہاری شارک سے بھی زیادہ قریب ہے، بندے کی شارک بندے سے دور ہے، اللہ شارک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ اس آیت کریمہ سے بھی پتہ چلا اللہ کی ذات ہر جگہ پر موجود ہے۔
मैंने कहा देखो कुरान ने बयान किया कि खुदा हर जगह पर मौजूद है, ये हमारा नजरिया हमारा अकीदा है। एक शख्स मुझे कहने लगा जिसका ये अकीदा नहीं था, कहता जी मौलाना अगर तुम अल्लाह की जात को हर जगह पर मौजूद मानोगे इस पे बहुत बड़ा एतराज होगा जिसका जवाब देना तुम्हारे बस में नहीं है। मैंने कहा एतराज तुम्हारे जिम्मे है और जवाब हमारे जिम्मे है, आप एतराज कर लो फिर तुम्हें अंदाजा होगा कि देवबंद वाले जवाब दे सकते हैं या देवबंद वाले जवाब नहीं दे सकते। क्या जी मेरा एतराज ये है अगर अल्लाह की जात हर जगह मौजूद है तो बताओ क्या बैतुल खला और लैट्रीन में भी खुदा है? अलैहिस्सलाम अगर आप कहते हैं खुदा नहीं है तो वो कहेगा तुम कहते थे हर जगह पर हो तो बैतुल खला में नहीं, तुम्हारा दावा टूट गया है। और अगर आप कहो जी बैतुल खला में भी है तो मुसलमान की जबान जल जाए, अल्लाह की जात के बारे में ऐसे बेअदबी के जुमले कहे। मुझे कहता है जवाब दो खुदा को हर जगह जो मानते हो तो बैतुल खला में मानते हो या नहीं मानते? मैंने कहा मेरी बात को तवज्जो से सुनना और आप इस जुमले को ज़हन नशीन फरमा लो। मेरा उसूल गुफ्तगू करने का ये है कभी सवाल का जवाब होता है और कभी सवाल पर सवाल का जवाब होता है। मैंने उससे पूछा मुझे बताओ क्या तुम कुरान करीम को जानते हो? उसने कहा जी मैं कुरान का हाफिज हूँ। मैंने कहा इसका मतलब ये है कि फिर तुम्हारे सीने में कुरान मौजूद होगा? कहता जी नहीं मौजूद तो नहीं है। मैंने कहा जो मौजूद नहीं है तो कुरान का हाफिज है तो सीने में तेरे कुरान महफूज है तभी तो हाफिज बनेगा। कहते जी हाँ महफूज तो है। मैंने कहा तू कितना बेवकूफ है? कहते कि मेरे सीने में कुरान महफूज तो है लेकिन मौजूद नहीं है। कहते जी बेवकूफ कैसे? मैंने कहा कोई बंदा ये बात कहे मेरे घर में गंदम मौजूद तो नहीं लेकिन गंदम महफूज है उसे अकलमंद कौन कहेगा? मेरी जेब में पैसे मौजूद तो नहीं है लेकिन महफूज है उसे अकलमंद कौन कहेगा? पहले चीज मौजूद होती है तो फिर चीज महफूज होती है। अगर तेरे सीने में कुरान मौजूद नहीं है तो महफूज कैसे है? उसने कहा कि मुझे बात समझ आ गई है, मेरे सीने में कुरान मौजूद भी है कुरान महफूज भी है। मैंने कहा दूसरा मेरा सवाल ये है कि बैतुल खला में कुरान को लेकर जाना जायज है या हराम है? उसने कहा जी बैतुल खला को बैतुल खला में कुरान को लेकर जाना हराम और नाजायज है। मैंने कहा तेरे सीने में कुरान मौजूद भी है कुरान को लेकर बैतुल खला में जाना गुनाह भी है तो जब तू बैतुल खला में जाता है सीना फाड़ के कुरान बाहर रख के तू फिर बैतुल खला में जाता है? मुझे कहते हैं जी नहीं। तो मैंने कहा जवाब दे। उसने कहा मेरे सीने में कुरान मौजूद है लेकिन वो जिस्म से पाक है। मैंने कहा खुदा भी हर जगह मौजूद है लेकिन वो जिस्म से पाक, खुदा भी हर जगह मौजूद है लेकिन जिस्म से पाक है। मैंने कहा कोई ऐसा एतराज करो हमारे पास जवाब ना हो। कहा जी मेरा एक और एतराज है कि तुमने खुद का खुदा हर जगह मौजूद है तो ये बताओ कि अल्लाह के नबी को जब खुदा ने मेराज करवाया था अल्लाह के नबी ने खुदा से गुफ्तगू भी की थी? मैंने कहा जी गुफ्तगू की है। मुझे कहता अच्छा ये बताओ खुदा ने गुफ्तगू अपने नबी से कहाँ की है? मैंने कहा मेराज की रात अर्शे मुअल्ला पे की है। मेरे दलाल में तवज्जो देना। मैंने कहा खुदा ने अर्शे मुअल्ला पे की है। मुझे कहते अगर अल्लाह हर जगह पर मौजूद है तो नबी को गुफ्तगू करने के लिए खुदा ने अर्श पे क्यों बुलाया है? अल्लाह मक्का में नबी से बात कर लेते, मदीना मुनव्वरा में बात कर लेते, जब हर जगह मौजूद है वही बात कर लेते तो खुदा ने फिर वहां क्यों बुलाया है? मैंने कहा मुझे तू बता तेरी दलील का खुलासा ये है कि अल्लाह हर जगह पे नहीं है क्यों? अगर हर जगह पे होते तो नबी को अर्श पे क्यों बुलाते? इससे पता चला खुदा अर्श पर है। मैंने कहा तेरी दलील भी कुरान तोड़ देगा, तेरा दावा भी कुरान तोड़ देगा। मुझे कहते जी वो कैसे? मैंने कहा कोई बंदा तुझसे पूछेगा कि मूसा अली सलाम से जब अल्लाह ने बात करनी थी तो मूसा अली सलाम को कहाँ बुलाया था? मुझे कहता जी कोहे दूर पे बुलाया था। मैंने कहा जब अल्लाह अर्श पर है तो मूसा को कोहे दूर पे क्यों बुलाया था? इसका मतलब तो ये होगा खुदा कोहे दूर पे रहता है। मैंने कहा मुझे एक और सवाल बता, अगर किसी बंदे ने खुदा से बात करनी हो तो फिर बंदा नमाज पढ़ता है और जब नमाज पढ़नी हो तो मस्जिद में जाता है तो फिर कोई बंदा कहेगा भाई अल्लाह सतार शहीदा वाले मदरसा ना ज
جامعہ صدیقیہ، کوئی بندہ کہے گا بھئی اللہ تو جامعہ صدیقیہ 67 شہیدان والا کی مسجد میں رہتا ہے، ہم پوچھے کہ تیری دلیل کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں میری دلیل یہ ہے کہ جب اللہ سے بات کرنی ہو تو بندہ نماز پڑھتا ہے، اور جب نماز پڑھنی ہو تو پھر مسجد میں جاتا ہے، اگر اللہ مسجد میں نہیں تھا تو بات کس سے کرنے کے لیے گیا ہے؟ اسے پتا چلا کہ خدا 67 شہیدان کے یہ صدیقیہ مسجد کے اندر موجود ہے۔ میں نے کہا تو جواب کیا دے گا؟ کہتا ہے میرے پاس تو جواب نہیں ہے۔ میں نے کہا دیوبند والوں کے پاس جواب موجود ہے، ہم تو یہ بات کہتے ہیں خدا کی ذات ہر جگہ پر موجود ہے، لیکن اس بندے سے بات کہاں کرنی ہے؟ اللہ بندے کی حیثیت کے مطابق جگہ کا انتخاب کرتے ہیں، اگر بندہ مجھ اور تو جیسا ہے، انتخاب 67 شہیدان کی مسجد کا ہے، اور اگر بندہ موسیٰ کلیم جیسا ہے، انتخاب طور سینا کا ہے، اگر بندہ محمد حبیب جیسا ہے، انتخاب عرش معلیٰ کا۔ لیکن ہمارا عقیدہ یہ ہے خدا ہر جگہ پہ موجود ہے۔ توجہ، میں بتا یہ رہا تھا ہمارا عقیدہ خدا ہر جگہ پہ موجود ہے، یہ عقیدہ قرآن نے دیا ہے۔ جس بندے نے اس عقیدے پر اعتراض کیا ہے پھر جواب بھی قرآن نے دیا ہے۔ ایک بندہ مجھے کہنے لگا یہ تمہارے عقیدے کے خلاف تو قرآن بات کرتا ہے۔ میں نے کہا کیسے بات کرتا ہے؟ کہتا ہے اگر اللہ کو ہر جگہ موجود مانو گے تو قرآن سے پتا چلتا ہے کہ خدا کا نبی بھی ہر جگہ موجود ہے۔ میں نے کہا قرآن میں کہاں لکھا ہے نبی ہر جگہ موجود ہے؟ مجھے کہتا ہے جی قرآن میں موجود ہے۔ میں نے کہا کہاں لکھا ہے، ذرا دلیل دیکھنا۔ کہتا ہے قرآن کہتا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، یہ خدا نے اپنے نبی کو کائنات کی رحمت بنا کر بھیجا ہے، آپ اس کو مانتے ہیں؟ میں نے کہا دل و جان سے مانتے ہیں۔ کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوا اللہ کا نبی خدا کی رحمت ہے۔ میں نے کہا بالکل رحمت ہے۔ کہتے ہیں دنیا کا ایسا کوئی ذرہ موجود ہے جہاں پہ خدا کی رحمت نہ ہو؟ میں نے کہا کوئی ذرہ موجود نہیں ہے، خدا کی رحمت تو ہر جگہ پر ہے۔ تو مجھے کہتے ہیں مسئلہ حل ہو گیا، خدا نے نبی کو رحمت بنایا، نبی رحمت ہر جگہ پہ، تو نبی ہر جگہ پہ۔ دیکھو قرآن نے بتا دیا ہے کہ نبی ہر جگہ پہ، دلیل سمجھ آئی؟ خدا نے قرآن میں بتایا میرا نبی رحمت ہے، رحمت ہر جگہ پہ، تو نبی ہر جگہ پہ۔ قرآن بتاتا ہے نبی ہر جگہ پہ، تو کہتے ہو خدا ہر جگہ پہ۔ میں نے کہا تیری اس دلیل کو جو تم نے قرآن کے خلاف پیش کی ہے اس کو قرآن نے توڑ دینا ہے۔ مجھے کہتے ہیں وہ کیسے؟ میں نے کہا قرآن کریم میں ہے والذی جعل الشمس ضیاء، خدا نے سورج کو روشنی بنایا ہے، خدا نے سورج کو ضیاء بنایا، خدا نے سورج کو روشنی بنایا۔ مجھے بتاؤ زمین کی کون سی جگہ ہے جہاں پہ روشنی نہ ہو؟ کہتے ہیں پوری زمین پر ہے۔ تو میں نے کہا پھر قرآن تو کہے گا خدا نے سورج کو روشنی بنایا، روشنی ہر جگہ پہ، تو سورج بھی ہر جگہ پہ، پھر تو کہہ دے سورج بھی ہر جگہ پر ہے۔ کہتے ہیں ہر جگہ پہ تو نہیں ہے۔ میں نے کہا آیت کا جواب کیا دے گا؟ کہتے ہیں آیت کا جواب یہ ہے کہ سورج آسمان پر ہے، اس کی روشنی ہر جگہ پر ہے۔ میں نے کہا بھائی تیری دلیل کا جواب یہ ہے نبی مدینہ میں ہے اور رحمت ہر جگہ پر۔ مشکل نہیں ہے، میں بات سمجھا رہا تھا کہ جب قرآن کوئی عقیدہ دیتا ہے تو پھر عقیدے کا پہرا بھی دیتا ہے، جب قرآن عقیدہ دیتا ہے تو پھر عقیدے کا پہرا بھی دیتا ہے، قرآن عقیدے کا تحفظ بھی کرتا ہے۔ میں نے ایک عقیدہ بیان کیا، توجہ ذرا دوسرا عقیدہ سنیں جس کا تحفظ قرآن کرتا ہے۔ قرآن کریم نے دوسرا عقیدہ یہ دیا ہے کہ انبیاء کی ذات معصوم ہے، توجہ رکھنا ذرا، انبیاء کی ذات معصوم ہے، نبی سے گناہ نبوت سے پہلے بھی نہیں ہوتا، نبی سے گناہ نبوت کے بعد بھی نہیں ہوتا، نبی سے گناہ گناہ کبیرہ بھی نہیں ہوتا، نبی سے گناہ گناہ صغیرہ بھی نہیں ہوتا، نبی کی ذات معصوم ہے۔ بلکہ میں ایک جملے سے بڑھ کے کہتا ہوں، میں یہ نہیں کہتا کہ نبی سے گناہ ہوتا نہیں ہے، میں کہتا ہوں نبی سے خدا
गुनाह होने देता नहीं है। मेरे जुमलों पे तवज्जो रखना, ये मैं नहीं कहता कि नबी से गुनाह होता नहीं है, मैं कहता हूँ नबी से गुनाह खुदा होने देता नहीं है। मैं ये नहीं कहता नबी गुनाह से बचता है, मैं कहता हूँ खुदा अपने नबी को गुनाह से बचाता है। बचना और होता है, बचाना और होता है। और खुदा क्यों बचाता है? इस तरह माँ अपने बेटे को जलती है तो बेटा सर्दी और गर्मी से बचता नहीं है, बल्कि माँ बेटे को सर्दी और गर्मी से बचाती है तो बेटे के जिम्मे बचना नहीं है, माँ के जिम्मे बचाना है। जिस माँ ने बेटे को जना है उस माँ ने सर्दी और गर्मी में अपने बेटे को बचाना भी है। नबी ऐलान नबूवत खुद नहीं करता, खुदा नबी से ऐलान करवाता है। नबी सर पे ताजे नबूवत खुद नहीं रखता, खुदा नबी के सर पे ताजे नबूवत सजाता है। तो जिस तरह बेटा दुनिया में खुद नहीं आता, माँ चलती है अपने बेटे को फिर सर्दी और गर्मी से बचाती भी है। नबी ताजे नबूवत खुद नहीं रखता, खुदा ताजे नबूवत सजाता है। तो फिर नबी को खुद खुदा बचाता है। नबी के जिम्मे बचना नहीं है, खुदा के जिम्मे बचाना है। अगर बच्चे के जिम्मे बचना होता तो शायद दिक्कत पेश आती, खुदा ने माँ के जिम्मे लगाया इसको तूने बचाना है। अगर नबी के जिम्मे गुनाह से बचना होता तो शायद मामला मुश्किल होता, खुदा ने नबी के जिम्मे ने अपने जिम्मे नबी को बचाना लगा लिया है। तो नबी गुनाहों से मासूम है, ये अकीदा कुरान देता है। कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी में ये अकीदा मौजूद है, फबिहुदाह मुख्तदी में अकीदा मौजूद है। मैं इस पे आयते नहीं पढ़ रहा, नबी गुनाह से मासूम है। एक बंदा मुझे कहता है ये जो तुमने कहा नबी गुनाह से मासूम है हम नहीं मानते। मैंने कहा क्यों नहीं मानता? कहता आदम अली सलाम के बारे में कुरान कहता है वासा आदम और रब्बहु, आदम अली सलाम से गुनाह हुआ तो आदम नबी है, नबी से गुनाह तो हो गया, हम कैसे माने नबी गुनाह नहीं करता। मैंने कहा अगर तूने कुरान पे इतराज किया है, कुरान अपने अकीदे का दिफा भी खुद करेगा। अगर कुरान आधा पढ़ेगा नतीजा और निकलेगा, अगर कुरान पूरा पढ़ेगा तो नतीजा और निकलेगा। मुझे कहते हैं क्या मतलब? मैंने कहा आगे तो पढ़िए, कुरान कहता है नसीया आदम, आदम अलैहि सलाम भूल गया था। अरे भूल कर काम करने को तो गुनाह कहते ही नहीं है, भूल कर गुनाह करने को तवज्जो, भूल कर काम करने को तो गुनाह कहते ही नहीं है। कुरान ने तो दिफा कर दिया है। मेरी बात तवज्जो से समझना, एक आदमी ने रोजा रखा, रोजे की हालत में खा लिया है, एक आदमी ने रोजा रखा और रोजे की हालत में भूल कर पी लिया है। मुझे बताइए भूल कर खाना गुनाह है, ये भूल कर पीना गुनाह है? मुझे कहते हैं गुनाह तो नहीं है। तो मैंने कहा जब आदम ने भूल कर काम किया तो फिर गुनाह कैसे है? ये तो गुनाह नहीं है। तो दिल कुरान अकीदा देता है तो फिर अकीदे का दिफा भी करता है। मुझे वो कहने लगा मौलाना साहब इस पर मेरा इतराज है। मैंने कहा इतराज क्या है? कहते हैं जब आदम का गुनाह नहीं था तो रब्बना ज़लमना अन्फुसना, आदम ने क्यों कहा है? अगर ये गुनाह नहीं था आदम हव्वा को खुदा ने जुदा क्यों किया है? ये 40 साल रो के माफिया क्यों मांगते हैं? अगर ये गुनाह नहीं था आदम को खुदा ने जन्नत से क्यों निकाला है? अगर ये गुनाह नहीं था आदम अलैहिस्सलाम ने रब्बना ज़लमना अन्फुसना कह के खुदा से माफिया क्यों मांगी है? मैंने कहा मेरी बात को समझना, एक होता है नबी का भूल जाना, एक होता है उम्मती का भूल जाना। नबी का भूल जाना और होता है, उम्मती का भूल जाना और होता है। मैं दोनों को यूं समझाऊंगा, अगर आदमी ने रोजा रखा और रोजे की हालत में भूल कर खा लिया तो रोजा नहीं टूटा, अगर रोजा रखा और भूल कर पी लिया तो रोजा नहीं टूटा। लेकिन मुझे तुम बताओ अगर कोई आदमी भूल जाए और आदमी भूल कर नमाज में बात कर ले, अब इसकी नमाज टूट जाती है। अब कोई आदमी पूछेगा भाई अगर भूल कर रोजे में खाने से रोजा नहीं टूटता तो भूल कर बात करने से नमाज क्यों टूटी है? इसका जवाब तुझसे नहीं बनना। मैं बात ये बताने लगो, जो रोजे और नमाज के भूल जाने में फर्क है, ये नबी और उम्मती के भूल जाने में फर्क है। अगर आदमी रोजे में भूल कर खा पी ले तो रोजा नहीं टूटता, अगर नमाज में भूल कर बात कर ले तो नमाज टूट जाती है। हालांकि भूले तो दोनों है, एक के भूलने पे रोजा नहीं टूटा और दूसरे के भूलने पे नमाज टूट गई है। हालांकि गुनाह नमाज में भूलने पर भी नहीं है और गुनाह रोजे में भूलने पर भी नहीं है, ये नमाज और रोजे के भूलने में फर्क है, ये नबी और उम्मती के भूल जाने में फर्क है।
तुम लोग समझोगे नहीं, मैं मिसाल लूंगा तो बात समझ आएगी। अरे रोजे वाले की जिम्मे कई काम है, इसने रोजा भी रखना है, साथ नमाज भी पढ़नी है, साथ तिलावत भी करनी है, अगर स्कूल वाला तो स्कूल भी जाना है, मदरसे वाला तो मदरसे में जाना है, जिम्मेदार तो डेरे पर जाना है, अगर ताजर तो दुकान पे जाना है, अगर दफ्तर वाला तो मुलाजमत पे जाना है। रोजे में सारे काम करने हैं, लेकिन नमाज वाले के जिम्मे सारे काम तो नहीं है। नमाज वाले ने दफ्तर को बंद करना है, स्कूल को बंद करना है, मदरसे में पढ़ता है कुरान बंद करना है, नमाज से आम नियत करके खुदा के सामने खड़े हो जाना है। नमाजी के जिम्मे एक काम है, सिर्फ खुदा से बात करना, इसके जिम्मे और तो कोई काम नहीं है। रोजेदार के जिम्मे कई काम है, और जिसके जिम्मे कई काम हो अगर वो एक काम को भूल भी जाए उसे डांट नहीं पड़ती, और जिसके जिम्मे एक काम हो अगर वो भूल जाए तो डांट पड़ा करती है। मैं तुझे मिसाल देने लगा, आपने बच्चे को 200 रुपया दिया और ठेला देकर दुकान पे भेजा, क्या बेटा इसके 20 रुपए के टमाटर लाना, 10 रुपए का धनिया लाना, 20 रुपए की अदरक लाना, 15 रुपए की हरी मिर्च लाना, आपने ये चीजें उसको बताई है। जब वो बच्चा दुकान से वापिस आया, आपने थैला खोल के देखा, उसमें अदरक मौजूद नहीं थी, आप बेटे को डांटते नहीं है, अगर कोई डांटेगा भी तो साथ वाला कह देगा और कोई अकल से काम ले, इस दुनिया में 10 चीजें कही थी, अगर ये भूल गया तो कौन सी कयामत आ गई है, आप इसको डांटते नहीं है। लेकिन अगर बच्चे को 10 रुपए दिए और आपने दुकान पे भेजा का बेटा 10 रुपए की अदरक लेकर आ, वो बाजार गया और भूल गया, वापिस आके पूछा अदरक लाया है, उसने कहा जी मैं तो भूल गया, अब तो बेटे को डांट देगा कि तेरे जिम्मे 10 चीजें तो नहीं थी, एक अदरक की तो फिर भी भूल गया। पता ये चला, अगर चीजें जिम्मे में कई हो एक भूल जाए तो डांट नहीं है, अगर जिम्मे एक चीज हो तो भूल जाए तो डांट है। रोजेदार के जिम्मे कई चीजें हैं, अगर ये भूला तो डांट नहीं है। नमाजी के जिम्मे एक काम है, ये भूला तो डांट पड़ गई है, नमाज दोबारा पढ़ो, गुना वो भी नहीं है, गुना ये भी नहीं है। अरे रोजेदार का भूल जाना, उम्मती का भूल जाना ऐसे है जैसे रोजेदार भूला है, और नबी का भूल जाना ऐसे है जैसे नमाज वाला भूला है। नबी के जिम्मे एक काम है, आदम को ने जन्नत में सिर्फ इस एक दरख्त के करीब नहीं जाना, उसके करीब किया है तो खुदा ने डांट दिया, आदम तेरे जिम्मे एक काम था तो उसमें भी भूल गया है। नबी का भूल जाना और है, उम्मती का भूल जाना और है। नबी का भूल जाना जैसे नमाजी भूला है, रोजेदार का भूल जाना जैसे उम्मती भूला है, उम्मती का भूल जाना जैसे रोजेदार भूला है। रोजेदार भूले तो डांट नहीं है, अगर नमाजी भूले तो डांट है, गुना वो भी नहीं है, गुना ये भी नहीं है। उम्मती भूले तो डांट नहीं है, नबी भूले तो डांट है, ये गुना नहीं थी डांट थी, ये गुना नहीं थी बल्कि डांट थी, इसको गुना नहीं कहते। अल्लाह अकबर, तवज्जो रखना। मुझे एक शख्स कहने लगा, अगर ये गुना नहीं है, तवज्जो रखना, अगर ये गुना नहीं है, अगर ये सिर्फ डांट है तो कुरान तो गुना भी कहता है। मैंने कहा नहीं, तो बात को समझा नहीं, इधर तवज्जो रखे, तू समझा नहीं है। कहता है क्यों, कहता है कुरान करीम में है, गफर अल्लाह का मा तकद्दमा, तवज्जो करे, गफर अल्लाह का मा तकद्दमा मिन ज़म्बिका। हजरत रसूलुल्लाह को कुरान ने कहा, ए मेरे नबी हमने तेरे ज़म्ब को माफ कर दिया है, गुनाह को माफ कर दिया है। जब अल्लाह के नबी से गुनाह हुआ ही नहीं है तो कुरान पर मिन ज़म्बिका क्यों कहता है? मेरे ज़म्बिक कुरान का कहना इस बात की दलील है, हमारे नबी से गुनाह हुआ। मैंने कहा ना तो कुरान को समझा नहीं है, अगर समझता कभी पैगंबर पे इतराज न करता। जरा मैं मिसाल लूंगा तुझे बात समझाने के लिए, आप दस जगह में बैठे पढ़ा रहे हैं, एक बार में मेहमान आया, मेहमान से कहा चाय पियेंगे, उसने कहा जी मैं तो चाय नहीं पीता, आप दूध पियेंगे, कहा जी दूध पिला दे तो दूध पी लूंगा। आपने बच्चे को भेजा कि जाओ घर से, अपने घर से, किसी और के घर से नहीं, बच्चे को भेजा भी जाओ हमारे घर जाओ, एक पाव दूध गर्म करा के शीशे के गिलास में ले आओ। बच्चा दूध लेने के लिए गया, दूध लेकर आ रहा था, रास्ते में ठोकर लगी, बच्चा गिरा और दूध भी गिर गया और शीशे का गिलास टूट गया है। अब ये बच्चा रोने लगा, कारी साहब मुझे माफ कर दीजिए। कारी साहब ने कहा माफी किस बात की, तूने जानबूझ के गिराया है? कारी जानबूझ के तो नहीं गिराया। उसने कहा फिर माफी किस बात की? बच्चा फिर भी कहता है मुझे कारी साहब माफ कर दीजिए। कारी साहब ने कहा बेटा तेरा कसूर ही नहीं है, तुझे क्या माफ करना है, दलील पे तवज्जो रखना। आने वाला मेहमान बड़ा समझदार था,
उसने कहा कारी साहब मसला क्या है? कहा मैंने इस बेटे को भेजा तुम्हारे घर से दूध लेकर आए, ये दूध लेकर वापिस आया, ठोकर लगी तो दूध गिर गया है, अब ये खड़ा माफिया मांगता है। मैं कह तो जुर्म ही नहीं है, मैं माफ क्या करना है, आने वाला मेहमान बड़ा समझदार था। उसने कहा कारी साहब बच्चे और बच्चे में फर्क है, बच्चे और बच्चे में, ये बच्चा बड़ा जहीन है और बड़ा नाजुक मिजाज वाला है, मुझे बात समझ आ रही है। आप ऐसा करो बच्चे को कह दो कि बेटा तूने जानबूझ के दूध नहीं गिराया, ठोकर लगी और दूध गिर गया है, ये गुनाह बनता तो नहीं है, लेकिन अगर तू इसे कसूर कहता है तो चल मैंने तेरे इस कसूर को भी माफ कर दिया, ये कसूर बनता तो नहीं है, लेकिन अगर तू कसूर कहता है तो मैंने तेरे इस कसूर को भी माफ कर दिया। अब लड़का खुश है कि मेरे कसूर को माफ कर दिया गया। मैं कहता हूं बिल्कुल इसी तरह जब नबी भूल जाए और काम करे वो गुनाह बनता तो नहीं है, लेकिन नबी अपनी शान के मुताबिक कहता है अल्लाह मुझे भूलना चाहिए नहीं था लेकिन मैं भूल गया हूँ, मेरे इस गुनाह को माफ कर दे, तो खुदा भी फरमाते हैं मेरा मोहम्मद ये गुनाह बनता तो नहीं है लेकिन जिसे तू गुनाह कहता है मैंने इसे भी माफ कर दिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अस्मत इमामुल अंबिया, अस्मत इमामुल अंबिया, नारे तकबीर। ये गुनाह बनता तो नहीं है लेकिन पैगंबर जिसे तूने कहा मैंने इस गुनाह को भी माफ कर दिया है। तवज्जो, मैं एक जुमला कहता हूँ महसूस न करना, मेरी बात को समझना, तवज्जो रखो। जब अल्लाह निस्बत गुनाह की नबी की तरफ करे तो फिर माना और होता है और जब उम्मत की तरफ करे तो माना और होता है। लफ्ज एक ही होता है, निस्बत के बदलने से माना बदल जाता है। तवज्जो रखना, निस्बत के बदलने से माना बोलो ना बदल जाता है। मैं कहता हूँ कारी सैफुल्ला साहब बयान जल्दी शुरू कराए। कारी साहब कहते हैं क्यों? मैं कहता हूँ मेरे घर जाना है, मेरी छोटी सी बच्ची है, मुझे बहुत याद आ रही है। आपको ताज्जुब होगा, बताओ आप क्या कहते औलाद हर किसी को याद आती है, मोहल्ला को भी आ गई है। मैं कहता हूँ नहीं नहीं बयान जल्दी शुरू कराओ, मैंने घर जाना है। कारी साहब कहते हैं क्यों? मैं कहता हूँ मेरी बीवी याद आ रही है। सारे गल समझ आई? अब बात तो एक ही है ना, वो बेटी याद आ रही तो माना और है, मैं को बीवी याद आ रही तो माना बोलो ना। लफ्ज एक है, निस्बत के बदलने से माना बदल जाता है। जबर लफ्ज एक है, नबी की तरफ हो तो माना और है, उम्मत की तरफ हो तो माना और है। निस्बत के बदलने से माने बदलते हैं। मैंने एक उनवान समझाने लगा, इस उनवान का दूसरा दूस शुरू करने लगा। मैंने कहा कुरान जब अकीदा थे, अकीदे पर एतराज आए तो कुरान दिफा भी करता है, और अगर कुरान मसला बयान करे और मसले पर एतराज आए तो फिर कुरान मसले का दिफा भी करता है। जरा तवज्जो रखना, मसला क्या है? हम आलो सुन्नत वाल जमात कहते हैं कि जब बंदा नमाज पढ़े तो नमाज के दौरान रुकू में जाते हुए, रुकू से उठते हुए नमाज में रफल यदैन न करे, ये मसला है। एक बंदा कहते हैं मसला कहां लिखा है? मैं कहता हूं मसला कुरान में लिखा है, और ये बात मेरी तवज्जो से समझना, हम रफल यदैन नहीं करते, हमारे मसले पे कुरान है, जो रफा यदैन करता है उसके मसले में कुरान नहीं है, कभी इस गलत फहमी में ना आना। मैंने कहा मेरे पास कुरान मौजूद है। बंदा कहते कुरान कहां पर है? मैंने कहा घर जाके देख लेना, पारा नंबर 18 सूरतुल मोमिनीन शुरू होती है, अल्लाह इसमें फरमा रहे हैं कद अफलहल मोमिनून अल्लज़ीन हुम बिसलातिहिम ख़ाशिऊन, वो ईमान वाले कामयाब होंगे जो ईमान वाले नमाज में खुशु करते हैं। अरे खुशु का माना क्या है? अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा मेरे नबी के चचा के बेटे हैं, आले बैत में से हैं, अब्दुल्लाह बिन अब्बास पैगंबर के सहाफी हैं, सहाफा में से मुफस्सिर कुरान है। अब्दुल्लाह बिन अब्बास फरमाते हैं वो लोग कामयाब होंगे जो नमाज में खुशु करते हैं, और खुशु का माना ये है मुखबितूना मुतवाज़िऊना ला यल्तफितूना यमीनम वला शिमाला वला यरफ़ू अयदीहिम फिस्सलाते,
یہ خشوع کا معنی یہ ہے آدمی دائیں بھی نہ دیکھے اور بائیں جانب نہ دیکھے, توجہ سے نماز پڑھے اور نماز میں رفع الیدین نہ کرے, اس کا نام خشوع ہے. دیکھو قرآن نے بتا دیا کہ نماز میں رفع الیدین نہ کرنا, اس کا نام خشوع ہے. تو میرے مسئلے کو قرآن نے بیان کیا ہے کہ رفع الیدین کبھی نہ کرنا, رفع الیدین کرے گا تو خشوع کے خلاف ہے, رفع الیدین نہیں کرے گا تو پھر یہ نماز خشوع والی ہے, یہ قرآن نے بتا دیا. ایک بندہ مجھے کہنے لگا کہ مولانا اس پر تو ہمیں اعتراض ہے. میں نے کہا اعتراض تیرے ذمے ہے, اگر قرآن نے مسئلہ دیا ہے تو پھر دفاع بھی میرے قرآن کے ذمے ہے. کہا جی اس پہ اعتراض یہ ہے کہ تم نے کہا قرآن کہتا ہے نماز میں رفع الیدین نہ کرنا, میں ایک آیت پڑھوں گا جس آیت کا معنی ہوگا کہ رفع الیدین کرنا, تم نے مانا صحابی سے بیان کیا تو میں بھی مانا صحابی سے بیان کروں گا. میں نے کہا آیت پڑھو جو میرے مسئلے کے خلاف ہو. کہتے ہیں قرآن کریم ہے خذو زینتکم عند کل مسجد, مسجد کا معنی نماز ہے, خذو زینتکم عند کل صلاۃ کا معنی ہے کہ جب تم نماز پڑھنے لگو تو زینت کا بڑا خیال کرنا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ پیغمبر کے صحابی ہیں, حضرت عمر کے بیٹے ہیں. عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں یا زینت سے مراد رفع الیدین ہے, تو قرآن نے بتایا کہ جب تم نماز پڑھو تو رفع الیدین کا خیال کرنا. اگر تم نے آیت پڑھی ہے جس کا معنی رفع الیدین نہ کرنا ہے تو میرے پاس بھی تو آیت ہے جس کا معنی رفع الیدین کرنا ہے. جب تم میں نے اعتراض کیا میں نے کہا تیرے اعتراض کا جواب تو خود قرآن میں ہے, ذرا بات توجہ سے سمجھنا. قرآن میں لفظ دو آئے ہیں, ایک لفظ فی, ایک لفظ عند. کتنے لفظ ہیں؟ ایک لفظ فی اور ایک لفظ عند. میرے بیان میں جب دلائل چلتے ہیں نا سریلا بیان تو ہوتا نہیں ہے, تھوڑی سی مشکل پیش آتی ہے, لیکن جو بندہ ایک دو مرتبہ میرے بیان سن لے نا اس کو بیان میں اتنا چسکا آتا ہے وہ پھر بغیر دلیل کے بیان میں اس کا دل لگتا ہی نہیں. لفظ دو ہیں, ایک ہے فی اور ایک ہے عند. سمجھنا, فی کا معنی ہوتا ہے میں, عند کا معنی ہوتا ہے پاس. فی کا معنی سمجھو نا, فی کا معنی میں کا معنی اندر اور عند کا معنی پاس. تو پاس کا معنی اندر تو نہیں ہے نا. ہم کہتے ہیں نہیں جلسہ ہو رہا ہے, توجہ رکھنا. ایک آدمی کو فون کر کے پوچھتا ہے جلسہ ہو رہا ہے؟ جی جلسہ ہے. اچھا جی گھڑیاں کتنے کھڑیاں کرنی ہیں؟ مدرسے کے اندر. اس کا معنی آگے لے آؤ. گاڑی کہاں کرنی ہے؟ گیٹ کے پاس. اس کا معنی اندر تو نہیں ہے نا. اگر آپ کہیں گے نا اندر, اسے عربی میں کہتے ہیں فی. اگر کہیں گے نا پاس, عربی میں کہتے ہیں عند. توجہ, میں کہتا ہوں رفع الیدین دو ہے, ایک رفع الیدین وہ جو رکوع والا, رکوع سے اٹھنے والا, یہ نماز کے اندر رفع الیدین ہے, اور ایک رفع الیدین ہے نماز شروع کرتے وقت, یہ اندر نہیں ہے, یہ نماز کے پاس ہے. ایک رفع الیدین پاس والا ہے جسے عند کہتے ہیں, ایک رفع الیدین نماز میں ہے جسے فی کہتے ہیں. میں نے کہا میں نے جو آیت پڑھی ہے ذرا اس پہ بھی توجہ کرنا, جو آیت تو نے پڑھی ہے ذرا اس پہ بھی توجہ کرنا. میں نے آیت پڑھی تھی قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم, ارے ایمان والا وہ ہے جو اپنی نماز میں خشوع کرے, اور یہاں اس کا معنی رفع الیدین نہ کرے. تو یہ وہ رفع الیدین جو نماز میں ہے, اور میں والا رکوع جاتی دفعہ ہے, رکوع سے اٹھتی دفعہ ہے, تیسری رکعت کے لیے اٹھے تو پھر ہے. تو میں اس رفع الیدین کی نفی کرتا ہوں جو نماز میں ہے, یہ رکوع والا ہے. اور جو تو نے آیت پڑھی ہے خذو زینتکم عند کل صلاۃ, عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں یا اس سے مراد رفع الیدین ہے. رفع الیدین اور کون سا؟ فی والا نہیں ہے, عند والا ہے. اور رفع الیدین کرو جو نماز کے پاس ہے. تو یہ میرے خلاف کیسے ہے؟ یہ تو میرے حق میں ہے. عبداللہ بن عباس کہتے ہیں تم نے نماز میں نہیں کرنا, عبداللہ بن عمر کہتے ہیں تم نے نماز کے پاس کرنا ہے. ارے شروع والا اسے نماز کے پاس کہتے ہیں, رکوع والا اسے نماز میں کہتے ہیں. تو نفی اس کی ہے جو نماز میں ہے, اور اس بات اس کا ہے جو پاس ہے. تو میں شروع والا کرتا ہوں اور اندر والا نہیں کرتا. اندر والے نہ کرنے پر بھی دلیل میری ہے, اور شروع میں کرے تو پھر بھی دلیل میری. کوئی دلیل سمجھ گیا کہ نہیں؟ بات سمجھ آئی؟ چلو سمجھ آئی تو پھر اچھا, نہیں سمجھ آئی تو پھر اچھا. اس میں میں لطیفہ سناتا ہوں. حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی اللہ کی قبر پہ کروڑ رحمت نازل فرمائے, بہت بڑے عالم تھے. اور حکیم الامت مولانا تھانوی رحمت اللہ علیہ امت کے امراض کی صلاح کرتے. آج ہمارے بہت بڑا مرض کیا ہے؟ اور جی ذاکر نائک ان کو جی سنیا جی ہے, سنے ہیں
फिर मैंने कहा उससे बड़ा जाहिर तो दुनिया में कोई नहीं है। वो जी बड़ी दलीलां देंदा है। मैं कह तुहानू देंदा है सानू तो नहीं देंदा ना। एक बंदा कहता है जाकर नायक बहुत बड़ा आलिम है। मैंने कहा क्या दलील है? उन हजारा बंदे सुनते ने, हिंदू सुनते ने, सिख सुनते ने, यहूदी सुनते ने। मैं कहा उनको मौलवी भी सुनते हैं। लो बहुत बड़ा आलिम है, क्यों हिंदू सुनते हैं? भाई हिंदू सुने ये कोई दलील है मौलवी होने की? सिर्फ सुने ये कोई दलील है मौलवी होने की? भाई तू बता उसको उलमा सुनते हैं फिर तो आलिम हुआ ना। उलमा ना सुने तो आलिम कैसे हुआ? डॉक्टर वो जिसे डॉक्टर माने, वकील वो जिसे वकील माने, और आलिम वो जिसे उलमा माने। आलिम वो जिसे उलमा, जिसको उलमा ना माने वो आलिम कैसा है? मेरा दुबई का सफर था, एक जाकिर नायक का आशिक था, उससे हमारी बात हो गई। जाकिर नायक बहुत बड़ा आलिम है। मैंने कहा बहुत बड़ा छोड़, तो मुझे यही बता दे आलिम भी है कि नहीं। मैंने कहा कि पढ़ा है मदरसे में? कहते नहीं। मुझे कहता जी वो डॉक्टर है। मैंने कहा डॉक्टर MBBS है, ये डॉक्टर PhD है? कहते एक मिनट नहीं पता। तो मैंने कहा फिर दोस्त आशिक से पता तो करना, डॉक्टर MBBS है, ये डॉक्टर PhD है? कहते मुझे नहीं पता। मैंने कहा मैं बताता हूँ, जाकिर नायक PhD है, जाकिर नायक MBBS है, PhD नहीं है। कहते जी फिर क्या हुआ? मैंने कहा फिर बहुत कुछ हुआ। डॉक्टर अगर MBBS हो इसके जिम्मे और काम होता है, अगर PhD हो इसके जिम्मे और काम होता है। PhD वाला तहकीक करता है, MBBS वाला पेशाब और मसाने चेक करता है। इसके जिम्मे पेशाब चेक करना है, मसला चेक करना नहीं। अगर मसला चेक कराना हो मदरसा सदीकी आओ, पेशाब चेक कराना हो तो जाकर नायक को दो। डॉक्टर को मसला चेक नहीं कराते, डॉक्टर को मसाने चेक कराते हैं। मैं कहूँगा अपना काम करे, असी अपना काम करिए। बात ठीक है या गलत है? बोलो ना ठीक है गलत है। मैंने कहा भी जाकिर नायक तो मौलवी नहीं है, तुम कैसे मुतासर होते हो? मैंने कहा चल जाकिर नायक का मसला मैं बता देता हूँ, अमल तू करके बता दे। कहता जी कौन सा मसला? मैंने कहा जाकिर नायक से पूछा एक बंदे ने कि बताओ जी कछुए का क्या हुक्म है, मेंढक का क्या हुक्म है? तो जाकिर नायक कहने लगा कुरान कहते रहमन तरिया, गोश्त फ्रेश होना चाहिए, खा मेंढक का हो खा मछली का हो। मैंने कहा मैं कबाब बना के खा रहा। कहते वो ग्राहत आती है। मैंने कहा तेरा डॉक्टर फतवा दे रहा, तुम ग्राहत होती है, वो फतवा दे रहा है तो अमल करना उस पर। अब इस पर अमल करने के लिए तैयार नहीं है। मेरी बात समझ आ रही है? मैंने कहा अमल करने के लिए तैयार नहीं। मैंने कहा मैं डॉक्टर जाकिर नायक का मसला बताता हूँ, फिर मैं तेरी गैरत के इम्तिहान लेता हूँ। मुझे कहते जी वो कैसे? मैंने कहा मार्केट में किताब मौजूद है जाकिर नायक की तकरीर होगी, किताब का नाम है इस्लाम में हुकूक के निस्वा, खवातीन के हुकूक। एक औरत ने मसला पूछा, आदमी फौत हो जाए और जन्नत में जाए उसे जन्नत की बनी औरत मिलती है जिसे हुकूक कहते हैं, औरत फौत हो जन्नत में गई उसको क्या मिलेगा? कहते उसको जन्नत का बना मर्द मिलता है उसे भी हुकूक कहते हैं। मैंने कहा तेरी गैरत को चैलेंज है कि नहीं? तुझे नहीं समझ। मैंने कहा तेरी गैरत को चैलेंज है कि नहीं? आदमी जाए और उसको जन्नत में हूरे मिल जाए ये तो कोई गैरत के खिलाफ नहीं है, और औरत जन्नत में जाए और खामिन भी हो और जन्नत का मर्द भी मिले, किसी गैरत कबूल करती है? मैंने कहा जाकर ना कहता फतवा सुन फिर जन्नत हशर में। अब उसको समझ आई। मैंने कहा तुम बात समझते नहीं हो, उस बंदे के पास इलम है ही नहीं। हकीम उलूम को थानवी ने इस बात को बड़ा समझाया। हजरत थानवी फरमाने लगे बादशाह सफर पे गया, कुछ दिन गुजर गए, हजामत नहीं की, वापस आया और सो गया। हजामत बड़ी हुई थी, नाई को पता चला, नाई रात को बादशाह के पास जब सोया था बादशाह के महल में आया और सोते बादशाह की हजामत कर दी और खत कर दिया, और बादशाह को पता ही नहीं चला। उसने अपने फन का मुजाहरा किया, जैसे लोग जेब कतरे फन का मुजाहरा करते हैं, जेब कट जाती है और बंदे को पता ही नहीं चलता। और जेब क्या होती है? ये सामने जेब नहीं, अंदर सलूके की जेब होती है, वो कट लें फिर भी पता नहीं चलता, फन है ना उनका। तो नाई ने फन दिखाया, बादशाह को पता ही नहीं चला, हजामत हो गई। सुबह बादशाह ने आईने में देखा हजामत हो गई। बादशाह ने पूछा भी किसने हजामत की? काजी फलां नाई ने की। बादशाह ने कहा इस नाई को लाओ और दरबार सजाओ, हम नाई को इनाम भी देंगे और इसको उस्ताद का लकब भी देंगे। शाही खिताब मिला उस्ताद का, बादशाह ने लकब दे दिया। गांव में खबर पहुंची तो गांव की औरतें नाई के घर गई, जो नाई की बीवी है नाई के घर गई। किसी ने उसके लिए सत्तू, किसी ने घोड़, किसी ने खजूर। नाई ने पूछा क्या हुआ? क्या तुझे मुबारकबाद देने के लिए आई है? उसने कहा मुबारकबाद किस बात पर? क्या तुझे नहीं पता तेरे खामिद को बादशाह ने उस तास का लकब दिया है, हम इसलिए तुझे मुबारक देने के लिए आई है। बात होती तो औरतें हैं
और बड़ी समझदार होती है, और बाद होते मर्द हैं और बड़े ही बेवकूफ होते हैं। सच्ची बात है, बाद होते समझदार होती है और बाद मर्द भी बेवकूफी का काम करते हैं। अल्लाह में समझ अता फरमाए। मैं एक वाकया पेश करता हूँ, मौलाना मसूद अजहर साहब की किताब है, आप उसको पढ़े, तराशे किताब का नाम है। उस किताब में वाकया लिखा है, एक अबू हमजा, शायद एक हमजा अरब में आदमी गुजरा है, उसने निकाह किया, शादी हो गई, कई साल गुजर गए और बेटा पैदा नहीं हुआ, बेटियां ही बेटियां हैं, बेटा पैदा नहीं हुआ। उसने चाहा कि बीवी को तलाक दे दो, इसके यहाँ बेटी है, बेटा नहीं पैदा होता, मेरी बड़ी बीवी ये बड़ी मनहूस बीवी है, अपने घर आना छोड़ दिया। उसकी बीवी शायरा और बड़ी समझदार थी, उसने अबू हमजा को शेर लिखे, तवज्जो रखना, अबू हमजा को शेर लिखे, कहते हैं माले अभी हमजा था लायातीना गजबान अल्लाह नलदल पनीना तल्लाह माजाल कफी कैदीना वनहन कल अर्ज लिजाल ईना इन्नमा नाखुद मा उदीना वनुबिद माजरा हुफीना शेर कदर तर्जमा समझना और औरत की अकल देखना। उसने कहा माले अभी हमजा था लायातीना, अबू हमजा को क्या हुआ, हमारे पास नहीं आता, गजबान अल्लाह नलदल पनीना ये इस बात पे नाराज है, हमारे यहाँ बेटा पैदा नहीं होता, तल्लाहि मा ज़ालिक फी अयदीना खुदा की कसम ये मेरे इख्तियार में नहीं है, ना हम कल अर्ज़ लिज़ालीना मेरी मिसाल जमीन की है, तेरी मिसाल किसान की है, ना खुद मा उदीना जमीन में वही बीज आता है जो किसान डाला करता है, नुम्बिलु मा ज़रअ हुफीना और पौधा वही निकलता है जो बीज किसान में डाला होता है, बता मेरा कसूर है या तेरा कसूर। उस बंदे ने तौबा कर ली कि तेरी बात मुझे समझ आ गई है, आप बताओ कितनी अकल की बात की है, और ताने उस पे कि तू मनहूस है, उसने कहा मैं मनहूस हूँ, मैं तो जमीन हूँ, तू किसान है, तो जो किसान बीज डाले वही पौधा निकलना है ना, आप जाकर गंदम डालो अंदर चौ करी जमने, नहीं समझे भाई, गंदम फेंकोगे तो चौ जमने, गंदम फेंको तो खड़े ही निकल गई ना, उन्हें कहा मेरा कसूर है मुड़े नहीं निकलती कुड़ियां जमदियां भी। मैं कहता हूँ तवज्जो है, औरत समझदार हो कितनी बात कहती है, और समझ ना हो तो पूरे घर का बेड़ा बर्बाद करके रख देती है। अल्लाह इनको भी समझ दे, अल्लाह हमें भी समझ अता फरमाए, अल्लाह हम सबको बात समझने की तौफीक अता। घर से बंदे को खुशियां मिले ना तो दुनिया के दुख कुछ नहीं कहते, और घर के दुख मिले तो दुनिया खुशियों में पानी फिर जाता है। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, अल्लाह ने हमें घर में खुशियां दी हैं, पूरी जिंदगी बाहर काम करते हैं, कोई उलझन नहीं है, क्योंकि खुदा ने घर में खुशियां अता फरमाई हैं। मान लो कहते हैं ना, एक बीवी होती है जिहाद पर नहीं जाते, एक बीवी होती है जलसे पर नहीं जाते, एक बीवी है चिले पर नहीं जाते, मुसीबत घर में खड़ी है, हमारी तीन है, हमें कोई उलझन नहीं। अल्लाह समझदार अता फरमाए, तुम्हें मैं खच्चर मारने के लिए कहता, मैं तुम्हें समझाने के लिए कहता हूँ, हमें कोई उलझन नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह ताला, मैं ऐसा अपने इलाके में कहता हूँ, मैं जट भी हाँ, मैं मौलवी हाँ, मैं मौलवी तरह का भी जानना, जटा की कुंडियां भी समझना, तुम्हें की जानते हो मुझे भी पता है, मौलवी की जानते मुझे भी पता है, क्योंकि मैं मौलवी भी हाँ और जिम्मेदार भी हाँ। अल्लाह का बड़ा शुक्र है, गाँव की नंबरदारी हमारे पास है, नंबरदारी का मरबा हमारे पास है, और 2.5 एकड़ मैंने अपने घर के मदरसे को दिए, हमने किसी की जगह पर कब्जा नहीं किया, अल्लाह ने कब्जा गुरु को महफूज फरमाए। मैं आपसे कहता हूँ अपनी औलाद मदरसे में दाखिल कराओ, अपने बेटे मदरसे में दाखिल भेजो, अपने बेटे कुरान का हाफिज बनाओ, एक किराए थे मौलवियों की जान छुड़ाओ, मैंने कहा हाथ में मौलवी है ना तो जान छुड़ाओ, हो जी बस उतरू कुरान शुरू, चाह पकी थी अद्धा हो गया, रोटी पकी थी कुरान पूरा हो गया, इनसे जान छुड़ाओ, अपनी औलाद से कहो कुरान पढ़े, अपने बाप को बख्शे। मैं बात क्या समझा रहा था, बात लंबी होगी, हकीम उल उम्मत थानवी कहते हैं उस नाई के घर में औरतें हैं और मुबारकबाद देने के लिए, बात है ना जेल में मुबारकबाद देने के लिए, उस औरत औरतों ने कहा तुझे मुबारक हो, तेरे खानद को उस्ताद का लकब मिला है। उस औरत ने कहा तवज्जो, ये लकब किसने दिता है, उन्होंने कहा जी बादशाह ने, लकब किसने दिता है, बादशाह, उन्होंने कहा बादशाह लकब देवे ते मैनु मुबारक ना दियो, चार नाई मिल के जो आखन ना उस्ताद फिर मुबारक देना, बादशाह की पता जामत कि आते नौ के नाड़े ने कछा के बुलनी है, बादशाह की पता ये चार नाई आखन फिर मुबारक देना, ऐसे है ही नहीं। हकीम उल उम्मत थानवी कहते हैं उस औरत ने कहा बादशाह ने उस्ताद का लकब दिया, मुझे मुबारक न दो, चंद नाई और हजाम मेरे खामिद को उस्ताद कहने फिर लकब देना, बादशाह को क्या पता हजामत किसे कहते हैं। हकीम उल उम्मत थानवी फरमाते हैं तुमसे तो वो नाई ज्यादा समझदार थी, बादशाह ने लकब दिया वो तब भी नहीं मानती, या चंद हिंदू कहते बड़ा स्कॉलर है, हम कहते बड़ा स्कॉलर है क्यों, इधवानी आ गया भाई, जब तक उलमा ना माने
आप किसी को आलिम मत मानो, हथाकि हमारे दीन की उलमा है, डॉक्टर वाक्टर नहीं है। एक शख्स ने मुझे चिड़ दी, कहा कि डॉक्टर जाकर नायक के बारे में आप क्या कहते हैं। मैंने कहा डॉक्टर भी है, जाकर भी है, नायक भी है। तुझे नहीं समझते ये कौन है बोलो, डॉक्टर भी है, जाकर भी है, नायक भी है, मौलवी है। मैंने कहा और मैंने क्या कहना इसके बारे में, डॉक्टर भी है, जाकर भी है और नायक भी है, मौलवी नहीं। नायक समझ लो ना कि मान लेना। तो मैंने कहा डॉक्टर कितने कितने चल रहे हैं, मेरे नायक ने बुलाया। तो मैंने कहा डॉक्टर भी है, मेरे मौत में बुलाया, मेरे नायक बुलाया। ये डॉक्टर भी है, जाकर भी है, नायक भी है। मैंने कहा और मैं बताऊंगा ये जाकर नायक है क्या। अल्लाह ने बात समझने की तौफीक दे, बात सिर्फ यहां से चली थी, आपके जेहन में नहीं है। मैंने कहा अल्लाह करे तुम्हें मेरा बयान समझ आए। मैंने कहा अच्छा ना समझ आए, इस पे मैं लतीफा सुनाने लगा। हकीम उल उम्मत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने बयान किया, बयान बड़ा इल्मी था। मौली साहब ने बयान के बाद कहा हजरत आपने इतना इल्मी बयान किया, ये अवाम बेचारे को समझी नहीं इस बयान का फायदा। हकीम उल उम्मत थानवी फरमाने लगे अगर अवाम को समझ आ गया तो अच्छी बात, अगर नहीं समझा तो बहुत अच्छा। मौली साहब कहने लगे हजरत हमें तो आपकी ये बात भी समझ नहीं आई, बयान समझ आ गया तो अच्छा, नहीं समझ आया तो बहुत अच्छा, हमें तो ये बात भी समझ नहीं आई। अब हजरत थानवी का जवाब सुनो, फरमाने लगे अगर इनको जो मैंने बयान किया वो समझ आ गया, अच्छा इसलिए है कि इनको मसला समझ आया, अगर नहीं समझ आया तो बहुत अच्छा इसलिए है। अब ये कभी गुमराह नहीं होंगे, ये गुमराह तब होते हैं जब मौलवी के इल्म का कायल नहीं होते। कहते अगर आपने दरसे निजामी पढ़ा है, एम इस्लामियात को मैंने भी किया है, पूरा मौलवी न सही कुछ तो मुझे भी आता है। अगर ये मौलवी के इल्म के कायल हो जाए गुमराह कभी नहीं होते। अगर मसला आज बयान समझ आया, अच्छा कि मसला समझ आ गया, अगर बयान समझ नहीं आया बहुत अच्छा, अब ये कभी गुमराह नहीं होंगे। ये मान लिए कि मौलवी थानवी का इलम हमारी समझ से बाहर है, अब ये इलम के दावे नहीं करेंगे, गुमराह होंगे कैसे। गुमराह तो तब होते हैं जब इलम के दावे करके मौलवियत से आगे निकलने की कोशिश करते हैं। मैं बता ही रहा था कुरान ने मसला दिया है कि तुमने नमाज में रफुल यदैन नहीं करना, इसलिए तूने एतराज किया है कुरान की आयत पढ़ के। मैंने जवाब दिया है, मैंने कहा दूसरा एतराज एक बंदा कहने लगा कि जी नमाज में रफुल यदैन नहीं करना चाहिए। मैंने कहा नहीं करना चाहिए। कहते तुम नमाज में रफुल यदैन तो करते हो। मैंने कहा कहां करते हैं। कहते जब फितर की नमाज पढ़ते हो तो तुम रफुल यदैन भी करते हो। अरे ये रफुल यदैन तो नमाज के अंदर है ना, फिर ये क्यों करते हो। जब तुम ईदैन की नमाज पढ़ते हो, ईदैन में छह तकबीरें भी कहते हो, तीन तकबीरें पहली रकात में, तीन तकबीरें दूसरी रकात में, तो तुमने अपनी नमाज में रफुल यदैन किया तो है ना, तुम कहते हो नहीं करना चाहिए, उधर करते भी हो। मैंने कहा तेरे एतराज का जवाब तो कुरान देता है। कहते ये कुरान कहां जवाब देता है। मैंने कहा कुरान कहता है अपनी सलात अल जिक्री, मेरी दलील पे तवज्जो रखना, अपनी सलात अल जिक्री। कुरान कहता है तेरे नमाज पढ़नी है और मेरे जिक्र के लिए पढ़नी है। पता ये चला कि शुरू से लेके आखिर तक तकबीर तरीमा से सलाम तक पूरी नमाज खुदा का जिक्र है। अगर किसी जगह पे जिक्र हो तो नमाज बनता है, अगर नमाज बनती है, अगर जिक्र न हो तो नमाज नहीं बनती। इसका मतलब ये है कि नमाज में जितने अमाल हैं अगर उनके साथ खुदा का नाम होगा वो अमल जिक्र बन जाएगा, अगर खुदा का नाम नहीं होगा वो जिक्र नहीं बनेगा। मैंने कहा चले मैं देख लेता हूँ। जब नमाज शुरू हुई है हमने हाथ ऊपर उठाए हैं तो साथ अल्लाह अकबर भी कहा है, ये हाथ का उठाना जिक्र बना है। फिर हमने यहाँ पर जब हाथ बांधे हैं सुभान अल्लाह हु हमदे का पढ़ा है, हाथ का बांधना जिक्र बना है। जब हम रुकू में गए हैं अल्लाह अकबर कहा है, तो रुकू में जा रहे हैं अल्लाह अकबर कह रहे हैं, ये रुकू रुकू अल्लाह का जिक्र बना है। जब खड़े होने लगे समय अल्लाह लिमन हमीदा कहा तो खड़े भी हो गए, खड़े होना जिक्र बना है, साथ में अल्लाह लिमन हमीदा जो कहा है। फिर हम सजदे में गए हैं अल्लाह अकबर कहा है, ये जिक्र बना, साथ खुदा का नाम जो लिया है, सजदे से उठे हैं उठना जिक्र बना, साथ अल्लाह अकबर जो कहा है। मैंने कहा जो जो अमल करते हैं साथ खुदा का जिक्र भी करते हैं। और जो बिल्कुल आखिर में देख ले हम दाएं तरफ को मुंह मोड़ते हैं, ये मुंह मोड़ना जिक्र बन जाता है, खाली मुंह नहीं मोड़ते, अस्सलामु अलैकुम जो कहते हैं, खुदा का नाम लिया तो जिक्र बना है। मैंने कहा पता ये चला जिस अमल के साथ खुदा का नाम हो वो जिक्र बन जाता है और जिसमें खुदा का नाम ना हो वो जिक्र नहीं बनता। तो मुझसे पूछ ले एक रफुल यदैन मैंने किया है, एक रफुल यदैन तूने किया है। मैंने शुरू में रफुल यदैन किया, अल्लाह अकबर किया है तो ये जिक्र बन गया है। तो मैंने जब का मैं जब फितर पढ़ने लगा, मैंने दुआई कुनूत के लिए हाथ खड़े किए, मैंने साथ अल्लाह अकबर की कहा है तो ये तो जिक्र बना है। जब तक पीरात ईदैन हो रही थी मैंने
हिदायत मेरे फुल की हिदायत किया, मैंने अल्लाह अकबर कहा, साथ हाथ खड़े भी किए हैं, हाथ खड़े करता रहा, अल्लाह अकबर कहता रहा, तो मैंने जो नमाज में ईदैन की नमाज में हाथ खड़े किए, साथ तकबीरात कह के इसे जिक्र बना लिया है, अगर मैंने भीतर में हाथ खड़े किए अल्लाह अकबर कह के जिक्र बना लिया है, लेकिन जो रफ्फुल यदैन तूने किया है वो तो जिक्र से खाली है, तो रुकू में जाने लगा तो तूने अल्लाह अकबर कहा, ये रुकू में जाना जिक्र है, अल्लाह अकबर जो कहा है, लेकिन जो तूने हाथ उठाए इनके साथ तो कोई जिक्र नहीं है, तो जब उठा है समय अल्लाह लिमन हमीदा कह दिया, उठना तेरा जिक्र बना है, लेकिन जो तूने हाथ उठाए हैं इनके साथ तो कोई जिक्र नहीं है, तो इसी रकात में उठा है अल्लाह अकबर कहा तो ये जिक्र बना है, लेकिन जो हाथ उठाए हैं उनके साथ तो कोई जिक्र नहीं है। मैंने कहा जिस जिस मकाम पे मैं रफ्फुल यदैन करता हूँ, साथ खुदा का जिक्र भी करता हूँ, अपनी सलात अल जिक्री ये जिक्र बन जाता है, जो रफ्फुल यदैन तू करता है ना खुदा का नाम नहीं लेता वो जिक्र नहीं बनता, मेरा रफ्फुल यदैन नमाज है, तेरा रफ्फुल यदैन नमाज नहीं है, मेरा रफ्फुल यदैन जिक्र है, तेरा बगैर जिक्र ये है, जो जिक्र हो जाए वो माना जाता है, जो जिक्र ना हो वो नहीं माना। तो दिफा कुरान ने किया है, मैं बता क्या रहा था, कुरान करीम की अजमत यह है, कुरान अकीदा देता है और अकीदे पे दलील भी देता है, और जब अकीदे पर एतराज आए कुरान दिफा भी करता है, कुरान मसला देता है, और जब मसले पर एतराज आ जाए फिर कुरान दिफा भी करता है। मेरी आखिरी बात पे तवज्जो रखना, लेकिन तो हाँ हाँ अभी तुम्हारे सामने ये बच्चे कुरान की दस्तार बंदी हुई है, अभी तुमने बच्चों को देखा है, कभी इसके बारे में तुमने सुना है कुरान ने नजरिया क्या दिया है, मैंने कुरान को खोला है, खोला तो तूने भी है, पढ़ा तो तूने भी है, लेकिन कुरान में गौर नहीं किया। कुरान कहते अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन 67 शहीदा के सुन्नी, मेरी दलील पे तवज्जो रखना, जब तू सूरतुल फातिहा पढ़ता है तो मालिक यौमिद्दीन कहता है, इस लफ्ज पे कभी तूने गौर नहीं किया, ये मालिक यौमिद्दीन क्या है, खुदा ने तुझे बताया, जब कियामत को मेरे पास आना तो मुझे मालिक समझ के आना, मुझे जज समझ के न आना, अरे जज कानून का पाबंद होता है, मालिक कानून का पाबंद नहीं होता। और दूसरी बात यह है कि जज की अदालत में वकील आता है, मालिक की अदालत में सभासी आता है, अरे अदालत जज की हो वो कानून का पाबंद है, मालिक की अदालत तो कानून का पाबंद नहीं है। फैक्ट्री में मजदूर ने चोरी की है और जी एम इस मुंशी ने पकड़ा है और पकड़ के जज की अदालत में ले गया, इतने शवाहिद पेश कर दिए, जज ने फिर भी छोड़ा, तो मुंशी खफ डालता है, जब मैंने शवाहिद पेश कर दिए थे तो जज कौन होता है फरी करने वाला, अगर अगवाहियां मौजूद हो जज कभी फरी नहीं कर सकता, लेकिन अगर मुंशी ने चोर पकड़ा और फैक्ट्री के मालिक के पास ले गया, मालिक 2 घंटे केस सुनता रहा और सुनने के बाद कहता है तेरे दलाल कहते हैं इसने चोरी की है, लेकिन मैंने फिर भी माफ कर दिया है, इसमें मुंशी बात नहीं कर सकता, अगर मुंशी पूछे ना जनाब क्यों माफ किया है, तो फिर मालिक कहता है तू फैक्ट्री का प्यो लगना है, फैक्ट्री का मालिक हूं मैं, जज तो नहीं हूं, मेरा दिल करे सजा देवा, मेरा दिल करे फरी कर देवा, खुदा ने बताया है क्यामत को है तो मुझे जज न समझना, मैं कानून का पाबंद नहीं हूं, मुझे मालिक समझ कर आना, मेरा जी चाहे तेरे गुनाह को देखे कानून इस्तेमाल करके सजा दूंगा, मेरा जी चाहे चाने माल कियत को देखो मैं तुझे माफ कर दूंगा, दिल छोटा न करना दिल बड़ा रखना। और दूसरी बात मैं कहने लगा, अगर जज की अदालत हो उधर वकील आता है, लेकिन अगर जज की अदालत न हो फिर वकील नहीं आता, फिर सिफारशी आया करता है, अगर बंदे ने कत्ल किया है FIR दर्ज हो गई है, SHO ने गिरफ्तार कर लिया है, उसको अदालत थाने में ले लिया, गिरफ्तार किया है, उसको खुसूसी अदालत में पेश किया है, उसको अदालत ने केस सुना, सजाए मौत सुना दी है, उसके बाद तुम हाई कोर्ट में ही हो, हाई कोर्ट ने सजाए मौत को बहाल रखा है, फिर सुप्रीम कोर्ट में ही हो, सजाए मौत को बहाल रखती है, फिर तुम दरखास्त लेके सदर मुमलकत के पास जाते हो, उधर वकील खड़ा नहीं करते, जब सेशन कोर्ट में खुसूसी अदालत में केस लिया है, तुमने वकील खड़ा किया है, केस हाई कोर्ट में लिया है, फिर भी तुमने वकील खड़ा किया है, केस सुप्रीम कोर्ट में लिया है, तूने फिर भी वकील खड़ा किया है, और जब तेरा केस अदालत से निकल के सदर मुमलकत के पास भेजा है, फिर तू वकील खड़ा नहीं करता, कहते हैं MLA तलाश करो, कोई MPA तलाश करो, अरे सदर मुमलकत का रिश्तेदार देखो, मैंने पूछा क्यों, कहते केस उधर चला गया है, मैंने कहा वकील खड़ा कर लेना, कहता है वो सदर है वो मलिक है वो जज नहीं है, अदालत जज की हो तो फिर वकील लाते हैं, अदालत बादशाह की हो तो फिर सफारशी लाते हैं, तो मेरे खुदा ने बता दिया मालिक यौमिद्दीन कयामत को आना, मुझे जज ना समझना मुझे मालिक समझना, अदालत जज की हो तो फिर वकील आता है तवज्जो, और अगर अदालत
مالک کی ہو تو پھر وکیل نہیں، پھر سفارشی آتا ہے۔ 67 شہیدہ کے سنیوں میرے درد کو سمجھنا، میں سکول کا انکار نہیں کرتا، میں کالج کا انکار نہیں کرتا، سکول کالج بننے چاہیے، لیکن تبھی انہوں نے غور کیا ہے کالج میں وکیل بنتا ہے، کالج میں ڈاکٹر بنتا ہے، لیکن مدرسے میں سفارشی بنتا ہے، ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ ابا جی ہسپتال میں تھے تو ڈاکٹر علاج کر رہا تھا، ادھر رات کو 2 بجے فون آتا ہے، بھائی قاری سیف اللہ صاحب سے کہہ دو، جج ڈاکٹر نے جواب دے دیا ہے، ذرا بچوں سے کہہ دے کام شروع کر دے۔ اس سے پتا چلا جب ڈاکٹر جواب دیتا ہے تو پھر سفارشی کا کام شروع ہوتا ہے۔ تیرا کیس عدالت میں تھا، وکیل کیس لڑ رہا تھا، سپرنٹینڈنٹ نے تجھے گھر میں فون کیا، بھائی جس کا کیس تھا وہ تمہارا بیٹا تو جیل میں فوت ہو گیا ہے، صبح تم وکیل کے چیمبر میں نہیں جاتے، دوڑتا تو نے شریک کیا مدرسے میں آنا ہے، قاری صاحب ذرا بچوں کو کہہ دینا میرے بیٹے کے لیے دعا کر دے۔ ادھر وکیل نے جواب دیا ہے، ادھر سفارشی نے کام شروع کیا ہے، میں ڈاکٹر کو مانتا ہوں لیکن تجھے بھی تو سفارشی ماننے چاہیے نا، میں کالج کو مانتا ہوں ادھر ڈاکٹر بنتا ہے، میں سکول کو مانتا ہوں ادھر وکیل بنتا ہے، تو مدرسے کو مان دینا ادھر سفارشی بنتا ہے۔ قیامت خدا کی عدالت میں جائے گا، خدا جج نہیں ہوگا، خدا قاضی نہیں ہوگا، خدا مالک ہوگا، ادھر وکیل کام نہیں کرے گا، ادھر سفارشی آئے گا، اور سفارشی کسے کہتے ہیں؟ نبالغ دو بچے فوت ہو گئے، سفارشی بن کے آ جائیں گے، ایک بیٹا فوت ہو گیا، سفارشی بن کے آ جائے گا۔ اگر تو نے قرآن کاغذ بچے کو بنا دیا، یہ 10 کی سفارش کرے گا، اگر ایک شہید ہو گیا یہ 70 کی شفاعت کرے گا، ایک عالم بنا تو ماننے والوں کی سفارش کرے گا۔ کالج وکیل بناتا ہے، مدرسہ سفارشی بناتا۔ کالج میں کون بنتے ہیں بولو نا، وکیل اور مدرسے۔ کالج میں ڈاکٹر اور مدرسے میں سفارشی۔ جب وکیل جواب دیتا ہے پھر سفارشی کا کام شروع ہوتا ہے، جب ڈاکٹر بس کر جائے گا تو پھر سفارشی میدان میں آتا ہے۔ خدا قیامت کو مالک بن کے عدالت لگائے گا، جج بن کے عدالت نہیں لگائے گا۔ وہاں وکیلوں نے کام نہیں آنا، انہوں نے کام آنا، یہ سفارشی بیٹھے ہیں۔ میں آخری بات کروں، توجہ رکھنا، اگر تم یہاں کسی کو پکڑو اسلام آباد لے جاؤ سفارش کرانے کے لیے، تو اس کی گاڑی میں پیٹرول آپ ڈالو گے وہ خود ڈالے گا؟ بولو بلند آواز سے نا، میں چندہ نہیں مانگ رہا، نہ چندہ مانگتا ہوں، نہ مجھے انہوں نے کہا ہے، یہ کہتے میں نے پھر بھی نہیں مانگنا تھا۔ میں تمہیں ایک بات سمجھا رہا ہوں، اگر تم سفارشی کو لے کر اسلام آباد جاؤ تو اس کی گاڑی میں پیٹرول آپ ڈالیں گے یا وہ ڈالے گا؟ بولو نا، رستے میں جو آپ نے کڑائی کھلانی ہے پیسے وہ دے گا یا آپ نے؟ پتہ یہ چلا کہ سفارشی کے اخراجات برداشت کیے جاتے ہیں، یہ حفظ کا بچہ کل کو سفارشی بنے گا، اس کا خرچہ برداشت تو نے کرنا ہے۔ اسی مدرسے زکات کیوں دیے کہ سفارش نہیں کرانی؟ اسی قربانی نہیں کھلنا تو ہم کیوں دیے کہ سفارش نہیں کرانی؟ سفارشی کی جیب گرم کرتے ہیں، سفارشی کو مرغ کڑائی کھلاتے ہیں، سفارشی کی گاڑی میں پیٹرول ڈالتے ہیں، ڈالتے کہ نہیں؟ تو مدرسوں کو زکات کے کھانے دے کے آپ احسان نہیں کرتے، اپنے سفارشوں کی جیب گرم کرتے ہیں۔ وہ بات سمجھ آ گئی کہ نہیں آئی؟ میں کہہ رہا تھا، میں حدیث سنا کر بات ختم کرتا ہوں، اگر 2 نابالغ بچے تو والدین کی شفاعت کریں گے، ایک نابالغ بیٹا فوت ہوا یا بیٹی تو والدین کی شفاعت۔ مجھے ایک بندہ کہتا ہے اگر والد داڑھی مڑاتا ہو تو پھر؟ میں نے کہا پھر بھی سفارش کریں گے، اگر وہ نماز نہ پڑھتا ہو تو پھر؟ میں نے کہا عقیدہ ٹھیک ہوا تو بچہ سفارش کر کے جنت میں لے کر چلے جائے گا؟ کہتے ہیں اس کی بھی۔ میں نے کہا سفارش تو ہوتی مجرم کی ہے، نہیں سمجھا؟ سفارشی تو ہوتی مجرم کی ہے۔ میں نے کہا تیرے پیو دی جنت ہے، اور جس کی جنت ہے وہ کہتا ہے میں لے جاؤں گا، تیرے ٹھڈے گروڑے کیوں جائے گا؟ کیسے لوگ ہو تم؟ توجہ رکھنا، اور اگر حافظ ہے تو 10 کو لے کر جائے گا، جملہ میرا سمجھنا، اگر شہید ہے تو 70 کو، اگر عالم ہے تو متبین کو۔ امی عائشہ کا جملہ سن، امی عائشہ نے امت کے مسائل حل کیے ہیں، اللہ تمہیں امی عائشہ کو ماننے کی توفیق عطا فرمائے، حلالی بنو حلالی، امی عائشہ کو امی خدیجہ کو مانو، جن کو نہیں مانتا وہ حلال زیادہ نہیں ہے۔ امی عائشہ توجہ رضی اللہ عنہا، امی عائشہ ایک سوال کرتی قیامت تک کے مسئلوں کا حل دیتی، چھوٹی سی عمر کی بچی ہے، چھوٹی سی عمر کی، میری اور تیری تو ماں ہے نا۔ امی عائشہ حضور کے نکاح میں آئی، عمر 7 سال ہے،
अम्मी आयशा की रुखसती, उम्र 9 साल है, हजूर दुनिया से गए, उम्र 18 साल है, मैं तुझे नुकता देने लगा जो तुझे कोई नहीं देगा, मैं तेरा वकील हूँ ना, तेरा खतीब नहीं हूँ। एक बंदा मुझे कहता है ये जो देवबंद का मदरसा है कितने साल बच्चियों को पढ़ाते हो, मैंने कहा 9 साल, कहते हैं वो कैसे, मैंने कहा जो बच्ची स्कूल कभी नहीं गई हम उसको 3 साल में हिफ्ज़ कराते हैं, 1 साल में गर्दान कराते हैं, 1 साल में उर्दू सिखाते हैं, 4 साल में दरसे निजामी कराते हैं, कितने साल बने, 9 साल। कहते ये 9 साल का निसाब कहाँ से लिया, मैंने कहा अम्मी आयशा के जूतों से लिया, कहते वो कैसे, मैंने कहा अम्मी आयशा का दाखिला हुआ उम्र 7 साल बनती है, अम्मी आयशा की रेगुलर तालीम हुई उम्र 9 साल बनती है, जब अम्मी आयशा फारिग हुई उम्र 18 साल बनती है, ये 9 साल का निसाब अम्मी आयशा से लिया, कैसे लिए, अम्मी आयशा से लिया, जो बंद वालों ने 9 साल का निसाब भी अम्मी आयशा से लिया, ऐसे है या नहीं, जब निकाह हुआ तो उम्र 7 साल, दाखिला हो गया ना मदरसे का, और जब पढ़ना शुरू किया तो उम्र 9 साल, यानी हुजूर के घर में चली गई ना, और जब दुनिया से हुजूर चले गए तो उम्र 18 साल, अम्मी आयशा की तो बर्थडे पोशी होगी, किसी और से थोड़े ही पढ़ना था, पढ़ाने वाला उस्ताद चला गया, अम्मी आयशा के दर से संध्या फरावत मिली है, तो मैं बता ये रहा था जब मैं जुमला गिरने लगा, अम्मी आयशा ने मसला पूछा क्या या रसूल अल्लाह ये बात तो समझ आई है, 2 बच्चे हैं, 1 बच्चा है, सिफारिश करे हुजूर एक बात तो बताए, मल्लम यकुल्लहु, जिसके पास कयामत को कुछ भी ना हो वो क्या करेगा, पर मैं आयशा मल्लम यकुल्लहु अना फरतुल्लहु, जिसका कयामत को कोई नहीं होगा उसकी शिफात में मोहम्मद खुद कर, ऐसा वो मेरे जिम्मे 67 शहीदा नालो हजूर के खाते लग जाओ, जिसके खाते लग जाओ, यही बात हम हुक्मरान को कहते हैं, नमूसे पैगंबर पे हमें मत छेड़ो, हम सब कुछ फिदा कर देंगे, हजूर की जात पे आंच नहीं आने देंगे, हमारा सहारा कौन से बगैर हुजूर के, वही तो सहारा बनता है, हम उसको कैसे छोड़ सकते हैं, अल्लाह मुझे और आपको बात समझने की तौफीक अता फरमाए, वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सूरत फातिहा अगर इमाम के पीछे न पढ़े तो नमाज हो जाती है, बाज लोग कहते हैं घर ना पढ़े तो नमाज हो जाती है, सूरत फातिहा इमाम के पीछे न पढ़े तो नमाज हो जाती है, अगर फातिहा पढ़ी तो फिर तुम्हारी नमाज नहीं होगी, बगैर फातिहा के इमाम के पीछे नमाज पढ़ो, आप अजान हर बंदा देता है या सिर्फ मौजिन देता है, बोलो, तो तुम्हें तो सवाब नहीं मिलता, तुम अजान के बगैर नमाज पढ़ते हो ना, जब जमात खड़ी होती है इकामत और तकबीर हर बंदा पढ़ता है या मौजिन पढ़ता है, बोलो, तो तुम्हारी नमाज बगैर तकबीर की तुम्हें तो सवाब नहीं मिलता ना, जुम्मे के दिन जब खुतबा होता है इमाम अकेला देता है हर बंदा खुतबा पढ़ता है, बोलो ना, हर बंदा, तो फिर तुम्हें जुम्मे खुतबे का सवाब मिलता है कि नहीं, मुअज्जिन अजान देता है वो सब की तरफ से है, मुकब्बिर तकबीर कहता है वो सब की तरफ से है, इमाम खुतबा देता है वो सब की तरफ से है, इमाम नमाज में कुरान पढ़ता है वो सब की तरफ से, गैर मुकल्लम ने तकरीर की और वो कहने लगा कि देखो ये ऐसे खच मारते हैं तकरीर की, और कहने लगा कहता जी अनफीर नमाज पढ़ रहा है इमाम के पीछे है, अल्लाह पूछ देने क्यों आए, अल्लाह में मंगन आया, तो बोलना मंगता क्यों नहीं, चुप, अल्लाह ने कहा मंगन आया तो बोल, चुप, अल्लाह कहते पूछते बोल ना, मंगन आया तो क्यों नहीं मंगता, अल्लाह मुंह डिगा करके आखिर अल्लाह दिल से बड़ा करता है पर मेरे इमाम ने मना किया मैं की करा, मैं देखो इमाम दी मंदा खुदा दी नहीं मंदा, मैंने कहा मुझे केसर इसकी देना मैं इसकी चुकाई करूँ, कोई तुम्हारे गाँव में आए ना तकलीफ कर दे फिर मैंने केसर देना फिर जलसा रखना फिर जरा स्वाद देखना फिर देखना दोबारा कितने जलसे करते, मैंने जवाब दिया मैंने कहा हमारा इमाम इलम वाला है हमारा इमाम अकल वाला है, हमारा इमाम कहता है हम बहुत छोटे हैं अल्लाह बहुत बड़ा है, और जब छोटे बड़े से लेने के लिए जाएं कभी एक एक करके जाते हैं कभी वफद बन के जाते हैं, जब अकेले अकेले जाएं तो खुद मांगते हैं वफद बन के जाएं तो फिर नुमाइंदा मांगता है और पीछे वाले तायीद करते हैं, अकेले नमाज पढ़े तो खुद के हैं फातिहा पढ़, और जब जमात के साथ जाएं ना पढ़े तो फिर वफद बन के गए हैं, इमाम मांगेगा तो आमीन कह के तायीद करना, कहते हैं कि बैंस की कुर्बानी में, और जो भैंस की कुर्बानी नहीं मानता वो घोड़े की मानता है, भैंस की नहीं मानता मुर्ग की मानता है, भैंस की नहीं मानता मुर्गी की अंडे की कुर्बानी मानता है, सुभान अल्लाह, न मनने ते कट्टा ना मनने, मनने दे ते घोड़ा मन ले,
इसका मतलब ये हमारा नहीं है, ये घोड़े वालों का। नहीं समझे ये किन्ना दे, बोलो ना किन का, ये साडा नहीं ओना दे। मैं बताई जाता न माने तो भैंस ना माने, और माने तो घोड़ा मान ले, न माने तो भैंस ना माने और माने तो मुर्ग मान ले, न माने तो भैंस ना माने और मान ले तो मुर्गी के अंडे की कुर्बानी मान ले। मैं आपको मशवरा देता हूँ जो मौलाना काड़ी मशवरा दिया करते थे, जो मशवरा क्या है, आप ऐसा करें सर्दियां आ रही हैं, रोजाना सुबह आमलेट बना के खाया करें, अंडे के छिलके रख लिया करें और फोन जमात दावा को करें एक महीने बाद। उन्हें फोन करके कहना भाई साढ़े को अस्तार शहीद मुझे 100-150 खाल पे ही आगे ला दो, जब पाए ना तो खाल उनके सामने आप पेश कर देना, खाल उनके सामने पेश करना, उन्हें कहना भी थोड़े कुर्बानी जाए थे और उसी गोश्त खा लिया तो खलना अपनी ला जाओ, ये जमात दावा को दो, बात ठीक है गलत है यूँ कहना। अल्लाह में बात समझने की तौफीक दे, बात को समझो। भैंस की कुर्बानी जायज है, दलील नंबर एक अल मुंजद में है, अल जामूसो जर्ब मिल के बाद बकरे के घास, भैंस और गाय एक ही चीजें हैं, ये लुगत की किताब कहती है। दलील नंबर दो इमाम हसन बसरी ताबी है और वो फरमाते हैं अल जामूस बिमंजलत अल बकरे, किताब का नाम मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा, इमाम बुखारी के उस्ताद अबू बकर इब्ने अबी शैबा की किताब है और ये मदीना मुनव्वरा से 26 जिल्दों में छपी है, पाकिस्तान में मिलती है। दलील नंबर तीन इमाम मालिक बिन अनस कहते हैं और ये इमाम मदीना है और अपनी किताब होता इमाम मालिक में लिखते हैं, इमाम मालिक इन्नमा हिया बकरुल कुल्लुहा, के गाय और भैंस एक ही चीज है। दलील नंबर चार सुफयान सौरी फरमाते हैं तो सबुल जवामी सुमाल बकर है, जो हुक्म गाय का है वो एक हुक्म भैंस का है। दलील नंबर पांच इब्न अल मुंजर ने किताब अल इजमा में लिखा है अजमाउ अला अन्न हुक्मल जवामी हुक्मल बकर है, उम्मत का इजमा है कि गाय का हुक्म वही है जो भैंस का है और इजमा को मानने वाले फरिश्तों के पीछे है और इजमा के इनकार करने वाले इबलीस के पीछे। सबसे पहले इजमा का इनकार किसने किया था, इबलीस ने, सारे फरिश्ते सजदा किया, एक अल्लाह आकर के खुदा के सामने खलोते हैं कि मैं नहीं करता मैं नहीं करता, लोग कहते हैं माओ रिफॉर्मी बनते मैं क्या खुदा को आकर के खलोते हैं ना नजर आए किसी मुसीबतें देखना, बात समझ आई। पाकिस्तान से वापस आया तो मुझे पता चला कि मुनाजरा तय हुआ था और गैर मुकद्दर ने पुलिस को कह के मुनाजरा रुकवा दिया, पुलिस को भी तुसी गए मुनाजरा भी तुसा रुकवाया, मैं पाकिस्तान से कोई नहीं ना मेरा मुनाजरा तय और मैं से क्या सिलाया मौने लिया गुमन दौड़ चलो हूँ दसो बयान तो बाद मैं घर जाना कि इतने रहना जी तो सवेरे मैसे चलाओ 67 दस गया कैसे झूठे गजाब है। अब बताओ मैं अचानक ही इश्तहार छुपा कर आया छपाओ अचानक तो नहीं आया हूं मैं जावगा सर इश्तहार मैसे चलाओ कि नस गया कुछ झूठ मैं कहता हूँ कम अज कम झूठ बोल झूठ बोलने का भी कोई बंदे को सलीका होना चाहिए, झूठ कैसे बोलते हैं। एक बादशाह ने इनाम रखा भाई जो सबसे बेहतरीन झूठ सुनाए ना उसको मैं इनाम दूँ, उन बंदे झूठ कड़ला हो पे एक बंदे ने झूठ बोला बड़े सलीके वाला, कहता मैं दो जनानियां कट्ठिया बैठी घंटा बैठी नहीं यार एक गल भी नहीं की थी, उन्हें कहा इनाम इन्हें दो नहीं तो झूठ बोलने का कम अज कम सलीका सीखो कि झूठ कैसे बोलते। अल्लाह मुझे और आपको मसलक अल सुन्नत वल जमात पे अमल करने की पाबंदी से तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।